Ah, ficou curtinho. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. صدق الله العظيم. سورة طه چل رہی تھی اور رکو نمبر چار تک مکمل ہو چکا تھا. آیت نمبر 89. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت ہارون علیہ الصلاۃ والسلام کا واقعہ چل رہا تھا کہ جب اللہ پاک نے فرعون کو شکست دی, ناکام کیا, رسوا کیا, تو پھر بنی اسرائیل کو راتوں رات لے کر مصر سے نکل گئے. اور پھر آگے اللہ پاک نے ان سے فرمایا کہ آپ اپنی قوم کو لے کر آئے کوہ طور پر, ہم آپ کو تورات دینا چاہتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام پہلے چلے گئے اللہ کی محبت میں, اور ہارون علیہ السلام سے فرمایا آپ ان لوگوں کو لے کر آئیں. لیکن پیچھے وہ واقعہ پیش آ گیا کہ سامری جادوگر تھا, اس نے ایک بچڑا بنایا, یعنی اس کا ایک جسم بنایا گائے کے بچے کا, اور اس میں پگھلے ہوئے زیورات کو ڈال دیا اندر. اس سے آواز سی آنے لگی تو انہوں نے کہا کہ نعوذ باللہ, یہ ہمارا معبود ہے. تو موسیٰ علیہ السلام کی جو اتنی طویل محنت اور قربانی تھی اس کو انہوں نے منٹوں میں ضائع کر دیا. جب یہ بات اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتا دی طور پر, تو وہ اپنا وقت پورا کر کے جب واپس آئے تو بڑے غصے میں تھے کہ آپ لوگوں نے ایسا کیا ہے. پہلے تو انہوں نے تحقیق کی کہ اس میں قصوروار کون ہے, تو نتیجہ یہی نکلا کہ بنی اسرائیل کے اپنے بھی جراثیم تھے. لیکن ان کو اس راستے پر اصل میں ڈالنے والا شخص کون تھا؟ سامری تھا. بات سمجھ گئے. لیکن چونکہ ہارون علیہ السلام کو ان پر ایک ذمہ دار اور نگران بنا کر گئے تھے, تو ان سے بھی اس معاملے میں پوچھ گچھ ہوئی. تو یہ بات یہاں سے بیان ہو رہی ہے. وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِنْ قَبْلُ, اور تحقیق کہ ہارون علیہ السلام نے ان لوگوں سے, لہم, ہم کے نیچے کے بنی اسرائیل, ہارون علیہ السلام نے ان بنی اسرائیل سے کہا تھا, من قبل, من قبل, اس کے بعد آپ محذوف نکالیں گے, محذوف, من قبل مجیء موسیٰ, من قبل مجیء موسیٰ, موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے واپس آنے سے پہلے. ابھی موسیٰ علیہ السلام طور سے واپس نہیں پہنچے اپنے مقام پر, اور ان کے آنے سے پہلے ہی ہارون علیہ السلام نے ان کو سمجھانے کی بہت کوشش کی بنی اسرائیل کو. کس طرح؟ کہا, یا قوم, اے میری قوم, انما فتنتم بھی, یہ غلطی مت کرو, بے شک تم آزمائے گئے ہو, بہی, ہی ضمیر کے نیچے لکھ کے عجل, کیا لکھیں گے, اس بچڑے کے ذریعے سے, یہ جو گائے کا جسم اس سامری نے بنایا ہے, کھیل نہیں ہے, یہ اللہ پاک تمہیں آزمانا چاہتے ہیں, اس کے ذریعے سے تم آزمائے گئے ہو. وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ, اور بے شک تمہارا رب تو رحمان ہی ہے, فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا أَمْرِي, لہٰذا میری اتباع کرو اور میری بات کو مان لو, میری اتباع کرو اور میری بات کو مان لو. قالو, لکھیں عناد قوم, عناد ضد کو کہتے ہیں, مخالفت بغیر کسی سبب کے,
عناد قوم, قالو قوم کہنے لگی, لن نبرح علیہ عاکفینا, ہم تو مسلسل اس کے مجاور بنے رہیں گے. عاکفین کے نیچے لکھے مجاور. مجاور جانتے ہیں نا, جیسے ایک تصور ہے کہ ایک آدمی اگر کسی خاص مقام یا جگہ یا شخصیت کے ساتھ بالکل چپک جائے, جڑ جائے, ہر وقت وہ وہیں پر ہو, ساری زندگی وہیں دے دے, تو ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں بھئی یہ فلاں مزار کے مجاور ہیں. مجاور یہ جوار سے ہے, اور جوار پڑوس کو کہتے ہیں, یعنی گویا کہ یہاں کے مستقل پڑوسی بن گئے. تو جب ہارون علیہ السلام نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی تو بنی اسرائیل کے ذہن میں چونکہ وہ مصری زندگی کے وہ غلامی کے اثرات تھے نا, وہاں تو وہ یہ حرکتیں بہت کر چکے تھے, بت پرستی اور شرک پرستی, تو کہنے لگے بھئی ہم تو یہاں کی مجاوری نہیں چھوڑ سکتے, ہم تو اس بچڑے کے بڑے مجاور بن کر اس کے ساتھ جڑ کر رہے یہی رہیں گے ہم لوگ. کب تک؟ حتی یرجع الینا موسیٰ, یہاں تک کہ موسیٰ علیہ السلام ہمارے پاس لوٹ کر آ جائیں. وہ لوٹ کر, تو یہ جملہ کہنے کا کیا مقصد تھا کہ وہ واپس آ جائیں گے تو پھر ہم ان کے ہاتھ پہ بیعت کر کے صحیح ہو جائیں گے؟ نہیں, مقصد یہ تھا کہ وہ واپس آئیں گے تو ہم ان کو کہیں گے کہ آپ بھی آ جائیں, آپ بھول گئے تھے اور اصل رب تو یہ ہے. نعوذ باللہ, بات سمجھ گئے؟ یہ اس لیے انتظار کر رہے تھے. عاکفینا, یا حاشیے پر لکھا بھی ہوگا کہ تفسیر مظہری کا حوالہ ہے, کانو یرقصون حول العجل, لکھا ہے کانو یرقصون حول العجل, کہ یہ لوگ جو بنی اسرائیل تھے یہ اس بچھڑے کے ارد گرد رقص کیا کرتے تھے, بالفاظ دیگر دھمال ڈالتے تھے, جیسے آج کل مزارات پہ دھمال ڈالتے ہیں نا, تو یہ لوگ بھی وہاں دھمال ڈالتے تھے اس پہ. یرقصون کا معنی رقص کرنا, ناچنا. قال یا ہارون, لکھے دوسرا خطاب ہارون کو, دوسرا خطاب ہارون. اب آپ نے کل کے سبق میں سنا کہ موسیٰ علیہ السلام آئے تو پہلے بنی اسرائیل سے تفتیش کی کہ بھئی یہ کیا حرکت کی ہے نا, انہوں نے کہا ایسے ہمارے پاس زیورات تھے اور سامری نے یہ کیا وہ کیا, ایک اپنی ایک جو کہانی تھی وہ سنا دی. پھر موسیٰ علیہ السلام آئے کن کے پاس؟ اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کے پاس. اب ان سے جو ان کی بات ہوئی ہے اس کا تذکرہ ہے. قال یا ہارون, موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا, اے ہارون, ما منعک, کس چیز نے آپ کو منع کیا؟ ترجمے پہ غور کیجئے گا, کس چیز نے آپ کو منع کیا, روکا؟ اذ رأیتہم ضلوا, جب آپ نے ان لوگوں کو گمراہ ہوتے دیکھا, جب آپ نے ان لوگوں کو گمراہ ہوتے دیکھا تو کس چیز نے آپ کو منع کیا؟ اللہ تتبعنی, کہ آپ میری اتباع کرتے, یعنی میرے پیچھے آ جاتے. میرے پیچھے اس لیے کہ کوئی اہم واقعہ اچانک ایمرجنسی میں پیش آ جائے تو اس کی فوری اطلاع دی جاتی ہے نا بڑوں کو, تو یہ کوئی معمولی بات تو نہیں تھی, بہت بڑا واقعہ تھا کہ قوم توحید سے نکل کے دوبارہ شرک میں جا رہی تھی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب آپ نے اپنی آنکھوں سے ان کو یہ کرتے دیکھا تو آپ کو میرے پاس آنے نے کس چیز نے روکا؟ آپ آ کے کم از کم مجھے تو بتاتے. بات سمجھ گئے دوستوں؟ افعصیت امری, کیا آپ نے میری بات کی مخالفت کی؟ میری بات کی مخالفت کی, کون سی بات کی؟ بات یہ تھی کہ موسیٰ علیہ السلام ان کو ذمہ دار بنا کے گئے تھے, اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام ذمہ دار بنا کے گئے, اور ان سے کہا تھا کہ یہ اتنے پکے لوگ نہیں ہیں, مضبوط نہیں ہیں, اس لیے ان کو ذرا سنبھال کے رکھیے گا. تو کہا کہ جو بات میں نے آپ سے کی تھی تو کیا آپ نے اس میں میری مخالفت کی, نہیں مانی آپ نے میری بات؟ قال یبن امہ, تو حضرت ہارون علیہ السلام نے فرمایا, یبن امہ, اے میرے ماں جائے, اے میرے
माँ जाए, यानी मैं मेरी माँ के बेटे, दोनों आपस में भाई थे ना, लेकिन देखे ताबीर क्या इस्तेमाल की, ए मेरी माँ के बेटे। दरमियान में माँ का लफ्ज़ इसलिए लाए ताकि इनके दिल में थोड़ा सा नरमी पैदा हो जाए। मूसा अलैहिस्सलाम वैसे ही जलाली और इस वक्त ज़्यादा ही जलाल था, तो उनके दिल को ज़रा नरम करने के लिए कि शायद बीच में माँ का तस्कर आ जाएगा कि भाई हमारी माँ एक है, हम एक हैं आपस में, तो शायद इनका गुस्सा ठंडा हो जाए, इस मकसद से ये फरमाए। बात समझ गए? ये बात इसलिए ज़ोर दे के अर्ज़ कर रहा हूँ कि बाज़ हज़रात ने ये भी कहा कि ये आपस में जो थे ये अख़याफ़ी भाई थे, यानी इनके वालिद एक नहीं थे, इनकी वालदा एक थी। बात समझ गए? तो यबना उम्मा के लफ्ज़ से बाज़ ने ये इस्तदलाल करने की कोशिश की, लेकिन जम्हूर ने इसको कबूल नहीं किया और यही फरमाया कि दोनों आपस में सगे भाई थे, लेकिन इस मौके के हालात को देखकर उन्होंने ताबीर ये इस्तेमाल कर ली। बात समझ गए दोस्तों? यब न उम्मा, ए मेरी माँ के बेटे, इसको माँ जाया कहते हैं, माँ जाया, ए मेरी माँ जाए, ला तख़ुज़ बिलिहयती वला बिरअसी, तुम मेरी दाढ़ी और मेरे सर को मत पकड़ो। लिहया कहते हैं दाढ़ी को, वला बिरअसी, और मेरे सर के बालों को मत पकड़ो। तो अब जाहिर सी बात है कि दाढ़ी हाथ में कब आएगी? जब खशखशी दाढ़ी हो, वो तो हाथ में नहीं आ सकती, वो हाथ में नहीं। हाथ में आने के लिए ज़रूरी है कि कम से कम एक मुश्त होनी चाहिए। तो क़ुरान करीम से साबित है कि अंबिया अलैहिस्सलाम के चेहरों पर दाढ़ी भी थी, और दाढ़ी भी इतनी होती थी कि जिसको अगर मुट्ठी में पकड़ा जाए तो वो आ सके। बात समझ गए? तो बाज़ लोग ज़रा गुस्से में होते हैं, वो कहते हैं भाई हमें दाढ़ी कुरान से साबित करके दिखाओ, कहाँ कुरान में लिखा है कि दाढ़ी रखो। तो उनसे कहें कि कुरान में ये तो है कि एक पैगंबर ने दूसरे पैगंबर की दाढ़ी पकड़ी थी, तो ये तो दलील है इस बात की कि उनकी दाढ़ी थी। आप हमें कुरान से दिखाओ कि दाढ़ी नहीं रखनी, हमने तो दिखा दिया ना कि रखनी है, अब आप ये दिखा दो कि कुरान में कहाँ लिखा है कि नहीं रखनी। समझ गए? तो कहा कि मेरी दाढ़ी और सर के बाल मत पकड़ो। इन्नी खशीत वन तकूल फर्रक़्ता बैन बनी इसराइला, फिर अपनी वजह बताई, उज़र बयान किया, बयान उज़र। उज़र क्या है? फरमाया इन्नी खशीत, मुझे ख़तरा था कि अन तकूला, कि आप ये न कह दें कि फर्रक़्ता बैन बनी इसराइला, कि आपने तो बनी इसराइल के दरमियान तफरीक पैदा कर दी। अगर मैं उसी वक्त फौरन चलकर आपके पास आता ना बताने के लिए कि पीछे बुत परस्ती शुरू हो गई है, इत्तला तो आपके पास आ जाती, लेकिन शायद आप मुझे ये कहते कि आप क्यों उनको छोड़ के आए हो पीछे, और आप कहते कि बनी इसराइल में आपने क्या कर दी, तफरीक कर दी, जुदाई कर दी। किस तरह जुदाई कर दी, क्या मतलब है इसका दोस्तों? इसका मतलब मुफस्सिरीन ने लिखा कि इसका मतलब यह है कि कुछ लोग ऐसे भी थे कि जिन्होंने इन लोगों के साथ इस बछड़े की इबादत में हिस्सा नहीं लिया, उनका ईमान मजबूत था, वो हारून अलैहिस्सलाम के साथ ही खड़े रहे। तो इसका लाजिमी मतलब ये था कि अगर हारून अलैहिस्सलाम जाते कूह तूर तो ये साथी भी क्या करते, उनके साथ होते। तो अब कुछ उनके साथ गए और कुछ पीछे रह गए, तो ये कौमी तफरीक की शक्ल बन जाती। तो आप शिकायत करते कि आपने तो कौम को दो हिस्सों में बांट दिया। बात समझ गए? समझ गए दोस्तों? तो ये मफहूम इसका ज़्यादा बेहतर है। बाज ने ये सीधा सा मफहूम भी लिखा कि आप फिर ये कहते कि मैं भी यहाँ आ गया, आपको छोड़ा और आप भी छोड़कर यहाँ आ गए, तो अब उनका बड़ा कौन है वहाँ पे? समझ गए? तो आप कहते कि फर्रक़्ता बैन बनी इसराइला, कि आपने बनी इसराइल के दरमियान तफरीक कर दी, जुदाई कर दी, वलम तरकुब कौली, और मेरी बात का लिहाज नहीं किया। तरकुब के दो तर्जुमे, एक तर्जुमा है लिहाज नहीं किया मेरी बात का, और दूसरा है इंतज़ार नहीं किया मेरी बात का।
ठीक है, तो हारून अलैहिस्सलाम की भी तफ्तीश हो गई। अब बारी आई असल मुजरिम की। قال فما خطبك يا سامري يو लिखे, तीसरा खिताब सामरी को। अब सामरी को पकड़ा, मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ओ सामरी तुम्हारा क्या मामला है, फमा خطبك तुम्हारा क्या मामला है। قال بصرت بما لم يبصروا به लिखे जवाब सामरी, जवाब सामरी ने जवाब में क्या कहा, कहा بصرت بما لم يبصروا به मैंने वो चीज़ देखी जो इन्होंने नहीं देखी थी, मैंने वो चीज़ देखी जो इन्होंने नहीं देखी थी। फ़क़बस्तु क़ब्ज़तम मिन अथरिर रसूली, तर्जुमे पे गौर करें, तो मैंने भर ली, क़ब्ज़तु मैंने भर ली एक मुट्ठी, एक मुट्ठी मिन अथरिर रसूली, अथरी के बाद महजूफ निकालेंगे, अथरी फरसिर रसूली फर्स, तो मैंने फरिश्ते के घोड़े के नक्शे कदम की मुट्ठी भर ली। रसूल से मुराद यहां पर क्या है, फरिश्ता हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। मैंने फरिश्ते के घोड़े के फरस निकालेंगे ना बीच में, और असर कहते हैं नक्शे कदम, पैर से जो लगी हुई मिट्टी थी ना उस घोड़े के, उस मिट्टी से मैंने एक मुट्ठी भर ली थी, उठा ली थी, समझ में आ गए। फनबस्तुहा और फिर मैंने उसी मिट्टी को फेंक दिया, फेंकने से मुराद डाल दिया था, किस चीज में, उस बछड़े के जिस्म में जो मिट्टी वगैरह से बनाया हुआ था ना, बाज ने कहा कि मिट्टी से बनाया, बाज ने कहा इसी सोने से बनाया, तो उसके मुंह के अंदर मैंने इस मिट्टी के कुछ हिस्से को डाल दिया। वकज़ालिक सव्वलत ली नफ्सी, और इसी तरह मेरे लिए मेरे नफ्स ने मुज़य्यन कर दिया, सव्वलत मुज़य्यन कर दिया, मुझे मेरे नफ्स ने यह बात सिखा दी कि यह हरकत कर लो, बात समझ गए। तो कहते हैं कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक दफ़ा जा रहे थे और एक घोड़े पर सवार थे, तो जाहिर सी बात है कि नूरानी फरिश्ते को तो नहीं देख सकता कोई, लेकिन इस सामरी जादूगर की नज़र पड़ी है, अल्लाह पाक ने इजहार फरमाया होगा, तो इसने देख लिया कि कोई इस तरह मावराई मखलूक है, मावराई मखलूक है, और वो घोड़े पर बैठ के जा रही है, और जहाँ उनके घोड़े का सुम लगता है, पैर लगता है आम मिट्टी पर, वहाँ सब्ज़ा पैदा हो रहा है, समझ गए, वहाँ हरियाली पैदा हो रही है। तो ये जब इन्होंने देखा तो ये समझ गए कि भाई ये आम तो नहीं है, कोई ख़ास है, इसलिए कि जिस मिट्टी के साथ घोड़े का पैर लगता है वहाँ सब्ज़ा और हरियाली पैदा हो जाती है फौरन। तो इसका मतलब ये है कि इस मिट्टी में असर हयात है, इस मिट्टी में क्या है, असर हयात, यानी गोया जिंदगी के कुछ असरात इसमें है, यही वजह है कि पैर लगते ही वहां सब्जा उगता चला जा रहा है। तो इसने अपनी अकल से जो है फौरन समझ लिया कि ये तो आम नहीं है, इसने उसी जगह की मिट्टी को जहां घोड़े का पैर लगा था वो उठा के अपने पास महफूज कर ले। तो कहते हैं उस मिट्टी में हयात के असरात थे, जिंदगी के, लेकिन कामिल नहीं थे, कमज़ोर से थे, यही वजह है कि उस बछड़े के जिस्म में जब डाला तो ऐसा नहीं हुआ कि बछड़ा जिंदा हो गया, लेकिन पू पू की आवाज़ शुरू कर दी, कुछ हल्का सा असर हुआ, इस कदर काम उसने किया। आप ये समझ लें जैसे आपने देखा होगा सेल जब आखिरी मराहिल पे आते हैं, है ना, तो आप चलाएं तो कुछ देर चलेंगे और बिलाखिर वो एक ज़ईफ़ आवाज़ की शक्ल इख्तियार कर लेंगे कि भाई अब ख़त्म होने पर हैं हम, तो यही कैफियत थी वहां पे, समझ में आ गई। قال فذهب जवाब मूसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम ने जब इसकी कहानी सुनी तो उनको गुस्सा आया, उन्होंने जवाब में क्या कहा, فذهب فإن لك في الحياة, दूर हो जा, فذهب दूर हो जा यहां से,
फ़ैन नलका फिल हयाते, लिखे अंजाम दुनियावी। सामरी की दुनियावी सज़ा क्या हुई, अंजाम क्या हुआ? फरमाए फ़ैन नलका फिल हयाते, बेशक तेरी सज़ा फिल हयाते आई फिल हयात दुनिया, इस दुनिया की ज़िंदगी में तो तेरी सज़ा ये है कि अंतकूला के तू ये कहता रहेगा ला मिसासा, ला मिसासा, मुझे हाथ न लगाओ, मुझे हाथ न लगाओ। तो ये ऐसा खिपती बन गया था, फिर जब जाता था कोई इसके करीब आता था कहते थे नहीं मेरे करीब नहीं है, मुझे हाथ न लगाएं कुछ हो जाएगा। इसे बाज़ लोगों को इस तरह कुछ नफ्सियाती कैफियत हो जाती है, अल्लाह सब की हिफाजत फरमाए। तो इसके साथ भी ये मामला हुआ, ये सजाअन हुआ, लिहाजा जब किसी को देखता तो कहता था ला मिसासा, मुझे हाथ नहीं लगाना वरना कुछ हो जाएगा। वइन्ना लका मौइदन लन तुखलफा, लिखे अंजाम उखरवी, आखिरत की सज़ा क्या मिली? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया और बेशक तेरे लिए मौइदा एक वक्त मुकर्रर है, एक वक्त मुकर्रर है यानि असल सज़ा का, असल सज़ा के लिए तो एक वक्त मुकर्रर है। लन तुखलफा, लन तुखलफा, जो हरगिज टलने वाला नहीं, हरगिज टलने वाला हटने वाला नहीं है, वो ज़रूर तुझे मिलेगी। वंजुर इला इलाही कल्लदी, और फिर कहा देखो अपने उस बनाए हुए माबूद को, ज़रा देखो इला इलाही का, इलाही का तर्जुमा ये ना करें कि ज़रा देखो अपने माबूद को, इसलिए कि वो माबूद हकीकी तो नहीं था, मजाजी भी नहीं था, इनके हाथ का बनाया हुआ। फरमाए देखो ज़रा अपने इस बनाए हुए माबूद को, अल्लज़ी ग़लता अलैहि आकिफा, जिस पर तू मुजाविर बनकर रहा, जिस पर तू मुजाविर, आकिफ कहते हैं मुजाविर को, ग़लता तू मुस्तकिल रहा, उसका मुजाविर बन के रहा, अब ज़रा देख मैं क्या कर रहा हूँ। लनुहर्रिकन्नहु, मैं ज़रूर उसको जला डालूंगा, सुम्मा लनन्सिफन्नहु फिल यम्मि नस्फा, फिर हम उसकी राख को उड़ा देंगे समंदर के पानी में अच्छी तरह, पहले तो जला कर राख कर देंगे तुम्हारे इस बनाए हुए बुत और माबूद को, और फिर जो उसकी राख होगी तो लनन्सिफन्नहु, हम उसको उड़ा कर रख देंगे, फिल यम्मि किस में, समंदर में, नस्फन अच्छी तरह। बात समझ गए? तो जो चीज़ वसीले शिर्क हो, वसीले जलालत हो, उसको फना करना और उसका नाम व निशान मिटाना असहद ज़रूरी हुआ करता है। बात समझ में आ गई? इसलिए कि वो चीज़ जब वहाँ रहेगी और आपने उसमें ढीलापन दिखाया तो बिलाखिर एक वक्त फिर आएगा कि लोग वहाँ जमा होंगे। बात समझ गए? इसीलिए आप सहाबा इकराम की तारीख को और इस उम्मत के जो सालेहीन खुलफा और उमरा गुजरे हैं, अगर आप उनकी ज़िंदगियों को पढ़ें तो वो दुनिया में जहाँ तक पहुँचे हैं तो उन्होंने इन तमाम आसार शिर्क को मिटाया है, जड़ से ख़त्म किया है। आज एक अलमिया ये कि हमारे अंदर एक सोच पैदा कर दी कि भाई आसार कदीमा का दर्जा इसको दे दिया जाए, और ये हिस्टोरिकल प्लेसेस है, तारीखी मकामात हैं, बाज़ चीज़ें और मकामात वाकई इस तरह होते हैं, लेकिन जो चीज़ें खालिसतन शिर्क और बुतपरस्ती पर दाल हो उसको तारीखी दर्जा देकर छोड़ना ख़तरे से खाली नहीं होता है। बात समझ गए? तो उन्होंने सबके सामने क्या किया, उसको जलाया और फिर उसकी राख पानी में बहा दी, ताकि इन लोगों को पता चल जाए कि जिसके लिए मुजाविर बनकर बैठ के नाच रहे थे उसकी तो ये हैसियत है। समझ गए? इन्नमा इलाहुकुमुल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्लाहु, लिखे आयत तौहीद नंबर 5, आयत तौहीद नंबर 5, बेशक तुम्हारा माबूद बरहक तो अल्लाह है, जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, वसिया कुल्ल शैइन इल्मा, और वो वसअत रखता है हर चीज़ पर बएतबार इल्म के, हर चीज़ पर वसअत रखता है यानि हर चीज़ इहाते में है अल्लाह पाक के, कोई अल्लाह पाक के इहाते इल्म से बाहर नहीं है।
कदालिक नक़ुस्सु अलैका मिन अंबा इमा क़द सबक़। लिखे आयत तशजीअ नंबर तीन, आयत तशजीअ नंबर तीन। इसी तरह हम आपको बयान करते हैं, नक़ुस्सु अलैका, इसी तरह हम आपको बयान करते हैं, मिन अंबा खबरें, मा उन वाक़ियात की, क़द सबक़ जो पहले गुजर गए। अम्बा कहते हैं खबर को, खबर नबा उन से है। हम आपको वो खबरें बयान करते हैं जिसका ताल्लुक मा उन वाक़ियात से हैं, क़द सबक़ जो पहले गुजर चुके हैं। पिछले अंबिया के, पिछली कौमों के हालात, वाक़ियात, किस्से आपको सुनाते हैं। और वक़द आतैना का मिन लदुन्ना ज़िक्रा, और यकीनन हमने आपके पास भेज दिया, मिन लदुन्ना अपनी तरफ से, ज़िक्रन नसीहत की चीज़। लिखे कुरान, ज़िक्रन नसीहत की चीज़ कौन सी है? कुरान है, वो हमने आपके पास भेज दी। मन आरज़ा अनहु, लिखे महरूमीन अनिल कुरान का अंजाम, महरूमीन अनिल कुरान का अंजाम। मन आरज़ा अनहु, जिसने उस कुरान से एराज किया, मुँह फेरा, फ़इन्नहु यहमिलु यौमल क़ियामति विज़रा, बेशक ये उठाएगा क़ियामत के दिन विज़रा, बोझ, गुनाहों का बोझ उठाएगा। खालिदीन फ़ीही, और हमेशा हमेशा रहेगा, फ़ीही उसमें, किस में? लेकिन बोझ के अज़ाब में, बोझ के अज़ाब में हमेशा हमेशा रहेगा। वसा लहुम यौमल क़ियामत हिमला, और क़ियामत के दिन इन लोगों के लिए क्या ही बदतरीन हिमला, बोझ होगा, क्या ही बदतरीन बोझ। बाज़ दफ़ा एक चीज़ भारी होती है, लेकिन इंसान को पता है जब घर ले जाऊँगा तो फिर मज़े ही मज़े, वो चीज़ कीमती है ना उसके अंदर। इसलिए आप देखें तलबा किताबें ख़रीदते हैं तो बाज़ दफ़ा बड़े बड़े कार्टन होते हैं, तो कमर पे उठाया हुआ है, कमर टेढ़ी है, बेचारे झुके हुए जा रहे हैं, तेज़ी से दौड़ते हुए दारुल इकामे तक पहुंचने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो अब देखें वो तो बोझ वो भी है, कमर पे वो भी तकलीफ़ है, लेकिन पता है कि जब कमरे में पहुंच के खोलूँगा तो फिर तफसीर मजहरी और तफसीर मुनीर और तफसीर कुरतुबी, ये तीन बड़ी बड़ी तफसीरें मेरी हो जाएंगी, समझ गए। तो वो क्या है, वो बोझ भी एक राहत का ज़रिया है। लेकिन यहाँ तो ऐसा भी नहीं है, पता है कि बोझ भी उठाया हुआ है और नतीजा भी अंदर से बहुत ख़राब निकलना है। यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूरि, यौम के नीचे लिखे बदल, क्या लिखेंगे? ये बदल है यौमल क़ियामती से। फरमाया जिस दिन फूंक दिया जाएगा, फ़िस्सूरि, सूर में, सूर फूंक दिया जाएगा, व नहशुरुल मुजरिमीन यौमइज़िन ज़ुरक़ा, और उस दिन हम मुजरिमीन को जमा करेंगे ज़ुरक़ा, नीली आंखों वाले बनाकर, नीली आंखें वाले, उनकी आंखें क्या होंगी? नीली होंगी। ये जहन्नमी होने की एक आलामत होगी, इसलिए कि अहले अरब में सबसे हैबतनाक और खौफनाक चेहरा उसको समझा जाता था कि सियाह रंग हो चेहरे का और आंखें नीली हो, ये ख़तरनाक चीज़ समझी जाती थी। तो उनकी, उनके मिजाज और सोच के एतबार से अल्लाह पाक ने फरमाया कि मुजरिमीन क़ियामत के दिन किस हाल में उठेंगे? नीली आंखों वाले। यतखाफतून बैनहुम, चुपके चुपके आपस में कहेंगे, चुपके चुपके आपस में कहेंगे, इल्लबिस्तुम इल्ला अशरा, तुम लोग तो नहीं रहे, लबिस्तुम के नीचे लिखे फिल कुबूर, तुम नहीं रहे कब्रों में, इल्ला अशरा, मगर कितने दिन? दस दिन। इसलिए जब क़्यामत की हौलनाकी और हैबतनाकी देखेंगे ना, तो उनको वो कब्र वाले अजाब के दिन राहत लगेंगे, तो आपस में कहेंगे यार ये कब्र में हमने कितना अरसा गुजारा होगा। तो कुछ लोग कहेंगे क्या लगता है ऐसे दस दिन के करीब हम लोग रहे और बहुत जल्दी इन्होंने हमें यहाँ पे बुला लिया। अल्लाह पाक फरमाते हैं नहनु अलमो, और हम खूब जानते हैं, बिमा यकुलून, जो कुछ वो कह रहे होंगे, ये इनके तबसरे आपस में चल रहे होंगे कि दस दिन है, बारह दिन है या आठ दिन है। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं हम खूब जानते हैं जो कुछ ये कह रहे होंगे,
इज यकूलु अमसलुहुम तरीका, और जब उनमें से कहेगा सबसे ज्यादा समझदार। अमसल के दो तर्जुमे, अफजल या समझदार। हर कौम में कुछ लोग समझदार और ऐसे मुअज्जज़ किस्म के होते हैं ना, तो ये जहन्नमी आपस में दिनों पर तबसरा कर रहे होंगे, और इनका जो ये सरदार सा होगा समझदार और अफजल आदमी, ये आखिर में अपनी राय देते हुए कहेगा अमसलुहुम तरीक़तन, जो उनमें सबसे ज़्यादा अफजल या समझदार होगा बाएतबार रास्ते के, यानी उनकी सोच के एतबार से। ये लोग इस आदमी को दुनिया में बड़ा समझदार और कीमती समझते थे, कहेंगे भाई चलो उससे पूछते हैं कि उसकी राय क्या है, हमने कितना वक्त गुजारा। वो कहेगा इल्ला बिस्मिल्लाह यौमा, मेरी राय ये कि तुम लोगों ने एक दिन से तो ज़्यादा नहीं गुजारा। वैस अलूना कानिल जिबाल, लिखे मबादी अहवाले क़ियामत। मबादी, मबादी किसको कहते हैं? इब्तिदा को। अब क़ियामत के अहवाल की इब्तिदा का बयान आ रहा है, चूँकि पीछे सारा मुजरिमीन और मुनकिरीन और जहन्नमियों का तस्किरा है, तो चूँकि इन पर ये सारे अज़ाब क़ियामत में होने, तो क़ियामत के मबादी और आसार कैसे शुरू होंगे? फरमाया वयसअलूनका अनिल जिबाले, ये लोग आपसे पूछते हैं पहाड़ों के बारे में। मुशरिकीन आकर आपसे कहते थे कि आप कहते हैं क़ियामत के दिन सब कुछ ऊपर नीचे हो जाएगा, ये इतने बड़े बड़े पहाड़ कहाँ होंगे, फिर ये कहाँ चले जाएंगे? तो फरमाया फ़कुल, आप कह दीजिए यनसिफुहा रब्बी नसफा, मेरा रब इनको उड़ा कर रख देगा, मेरा रब इन पहाड़ों को उड़ा कर रख देगा। फैज़रुहा क़ान सफसफा, फिर अल्लाह पाक छोड़ देंगे हा के नीचे लिखे इस ज़मीन को, इस ज़मीन को अल्लाह छोड़ देंगे क़ान एक मैदान, सफसफा चटियल एक खुला मैदान बनकर रह जाएगा, सब पहाड़ महाड़ सब चले गए ख़त्म। तो ज़मीन से पहाड़ को, दरख्तों को, दरियाओं को, सब चीज़ों को हटा दें तो खुला मैदान है ना, है ना? तो अल्लाह पाक इस ज़मीन को एक खुले मैदान की तरह बना देंगे, छोड़ देंगे, समझ गया? ला तरा फीहा, तुम नहीं देखोगे उस मैदान में इवजन कोई कमज़ोरी, वला अमता न कोई टीला, न कोई टीला। आपने देखा होगा बाज़ बड़े बड़े ग्राउंड होते हैं, मैदान होते हैं, लेकिन आप जब जाएंगे तो आपने देखा कि एक हिस्सा जो है वो थोड़ा सा नीचे हो गया है, कहीं पर खुदाई हो गई है, ये कमज़ोरी है, यानी एक जगह की ज़मीन हमवार है और कहीं पर ढलान आ जाती है। तो अल्लाह ने फरमाया ऐसी कोई कमज़ोरी भी नहीं होगी, वला अमता, और न ये होगा कि बीच में कहीं टीले खड़े हुए हैं, छोटे छोटे टीले, जानते हैं ना जैसे पहाड़ होते हैं तो इसको अगर छोटा कर दिया जाए तो ये टीला बन जाता है, ये भी नहीं होगा, बिल्कुल प्लेन शफाफ ज़मीन पड़ी हुई है। यौम ज़ियत तबिउन दाइया, उस दिन यत्तबिउना, ये सब दौड़ रहे होंगे अद्दाइया पुकारने वाले की आवाज़ पे, सब के सब दौड़ते हुए जाएंगे। दाई कौन है? इसराफील अलैहिस्सलाम, दाई के नीचे लिखे, उसकी आवाज़ पे दौड़ रहे होंगे। और ला इवजलहू, और उस दौड़ में कोई कमज़ोरी नहीं होगी। इवज कहते हैं कमज़ोरी को, हूँ ज़मीर दौड़ की तरफ है दोस्तों, उस दौड़ में कोई कमज़ोरी। दुनिया में लोग तेज़ तेज़ जा रहे होते हैं और एक थोड़ा सा रुक जाता है, यार कहते हैं यार सांस फूल ले, ज़रा सब्र करो, वहाँ ये नहीं है, वहाँ एक रफ्तार के साथ जाना होगा। वख़शात अलअस्वात लिर्रहमान, आवाज़ें पस्त हो जाएंगी रहमान के सामने, अल्लाह के सामने आवाज़ें पस्त। फला तस्मऊ इल्ला हमसा, और तुम नहीं सुन सकोगे मगर आहट सी, जैसे बिल्कुल सुकून खामोशी हो और बीच में कोई दरवाज़ा भी थोड़ा हिलाए, आहट सी हल्की सी आती है। तो अल्लाह के सामने सब खामोश होंगे, बस एक आहट सी भी नहीं आ रही होगी कहीं से। यौम इज़िल्ला तनफ़ाउ शफ़ा, और उस दिन कोई सफारिश भी फ़ायदा नहीं देगी, कोई सफारिश। इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान, मगर उसको जिसको रहमान इजाज़त दे दे, जिसको रहमान इजाज़त दे देंगे।
हाँ भाई आप सफारिश करो किसी की करना चाहें। वरज़ी लहू कौला, और रहमान पसंद करे उसकी बात को। ये तर्जुमा, और रहमान क्या करे? पसंद करे उसकी बात को। तो एक तो ये कि अल्लाह की इजाज़त से होगा, और फिर अल्लाह की इजाज़त के बाद भी अगर अल्लाह पाक ने उसकी सफारिश को पसंद किया कि भाई वाकई में ये सही है, तो तब ये मामलात होंगे। يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا۔ لِكھے وُسْعَتِ عِلْمِ بَارِ تَعَالَى، وُسْعَتِ عِلْمِ بَارِ تَعَالَى، اللہ کے علم کی وسعت کیا ہے؟ فرمایا اللہ وہ ذات ہے، یعلم جو جانتا ہے، ما بین ایدیہم ان کے اگلے مراحل کو، ایدیہم کے معنی آنے والی زندگی، آنے والی زندگی کو بھی اللہ جانتا ہے، ایدیہم کے نیچے لکھے مستقبل، وما خلفہم اور ان کے پیچھے کو بھی لکھے ماضی، ولا يحيطون به علما اور یہ لوگ احاطہ نہیں کر سکتے، بھی ہی ضمیر کے نیچے لکھے اللہ کی معلومات کا، یہ لوگ احاطہ نہیں کر سکتے اللہ کی معلومات کا، علما باعتبار علم کے۔ مخلوق پوری جمع ہو جائے بشمول کاملین اور صالحین کے، لیکن کوئی بھی اللہ پاک کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتا۔ وعنت الوجوه للحي القيوم، عنت جھک جانا، اور جھک جائیں گے چہرے اس ذات کے لیے جو کہ حی ہے، حی ہمیشہ سے، القیوم جو کہ قیوم ہے، تھامنے والا، پوری کائنات کے نظام کو تھامنے والا وہ ہے، سب چہرے اس کے سامنے جھک جائیں گے۔ وقد خاب من حمل ظلما، اور یقیناً خسارے میں ہوگا جس نے ظلم کا بوجھ اٹھایا۔ کس کا بوجھ اٹھایا؟ ظلم کا بوجھ اٹھایا۔ وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ، لکھیں بشارت، بشارت جانتے ہیں نا، خوشخبری کو کہتے ہیں، اور جو کرے گا من الصالحات نیک اعمال، وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اس کے نیچے لکھے شرط قبولیت، شرط، بابا نیک عمل کی قبولیت کے لیے شرط کیا ہے؟ ایمان۔ کیا شرط ہے؟ ایمان۔ جو نیک عمل کرے گا، وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اس شرط پہ کہ وہ مومن بھی ہو، فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَزْمًا، تو نہ اس کو زیادتی کا خوف ہوگا، وَلَا هَزْمًا، اور نہ کمی کا، نہ زیادتی کا خوف ہوگا اور نہ کمی کا۔ کیا مطلب؟ یہ خوف نہیں ہوگا کہ شاید اگر میری کوئی سزا ہے تو وہ سزا میرے جرم سے بڑھ کر مجھے دے دی جائے، یہ بھی نہیں ہوگا، اور نہ کمی کا، مقصد یہ کہ میرا اجر اتنا بنتا ہے لیکن شاید اس میں سے کچھ 20% کم کر دیا جائے، یہ بھی نہیں ہوگا۔ یہ تو دنیا میں ساری جو ہے وہ دو نمبریاں چلتی ہیں کہ آپ جائیں اور آپ کا جتنا حق ہوگا تو آپ کی آنکھوں کے سامنے اس میں سے کہیں گے کہ جی یہ مائنس ہو گئے، کیوں یہ اس کا ٹیکس ہو گیا اور یہ اس کا ہو گیا اور یہ میرا ہو گیا، سب ہوگا۔ وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا، لکھے ترغیب الی القرآن، ترغیب الی، اسی طریقے سے ہم نے اتارا اس کتاب کو، قرآن عربیا، قرآن عربی زبان میں بنا کر، قرآن عربی زبان میں ہم نے اس کو اتارا، وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ، اور ہم نے اس میں بار بار بیان کیا، صرفنا، دہرا دہرا کہ ہم نے بیان کیا اس میں، من الوعید، دھمکیوں کو، ڈراوے کو، لعلہم یتقونا، تاکہ وہ تقوی اختیار کر لیں۔ نیچے لکھے ابتدان، ابتداءً، تاکہ وہ تقوی اختیار کر لیں، ڈر جائے ابتدا میں، او یحدث لہم ذکرا، یا یہ کہ ان کو کچھ سمجھ حاصل ہو جائے، ذکرن کے نیچے لکھے کچھ سمجھ، سمجھ میں آگئے، یا ان کو کچھ سمجھ حاصل ہو جائے۔ تو بعض تو اچھی سرشت کے لوگ ہوتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا
कि उनसे पहली मजलिस में आपने अच्छे अंदाज से बात की तो एकदम रुक जाएंगे, कहेंगे हाँ वाकई तो गलती थी, समझ जाएंगे, खौफ उनके दिलों में बैठ जाएगा। ये पहला दर्जा होता है, ये तक्वा वाले लोग हैं। और बाज़ लोग होते हैं वो ज़रा ढीले ढाले होते हैं, तो पूरी बात तो कबूल नहीं करते लेकिन कुछ समझ उनके जहन में आ जाती। फ़तआलल्लाहुल मलिकुल हक्क, लिखे समरा आयात तौहीद, समरा आयात तौहीद। अब ये जितनी तौहीद की आयतें बयान हुई इसका समरा और नतीजा क्या है? पर मैं फ़तआलल्लाहुल मलिकुल हक्क, बुलंदो बाला है अल्लाह की ज़ात जो के अल मलिक बादशाह है, अल हक हकीकी, बुलंदो बाला है अल्लाह की ज़ात जो के बादशाह है हकीकी है। वला ताजल बिल कुरआन मिन क़ब्ल अन युक़्ज़ा इलैका वहयुह, लिखें इसके नीचे उन्वान तरीक़े क़िराअत कुरान, तरीक़े क़िराअत कुरान व आयत तशजीअ नंबर 4। दो बातें इस आयत का उन्वान है, एक तो कुरान की क़िराअत का तरीक़ा भी बताया और दूसरा आयत की तशजीअ की कौन सी आयत है, चौथी आयत। पर मैं वला ताजल बिल कुरआन, आप कुरान करीम के मामले में जल्दी न फरमाएं, यानी जल्दी जल्दी उसको पढ़ने की कोशिश न करें। मिन क़ब्ल अन युक़्ज़ा इलैका वहयुहु, इससे पहले के आप पर उसकी वही पूरी की जाए। युक़्ज़ा इसका तर्जुमा लिख के पूरी की जाए, जब तक जिब्राइल अलैहिस्सलाम पूरी वही आपको पढ़कर न सुना दें उस वक्त तक आप उसको पढ़ने की कोशिश न फरमाएं। समझ गए? तो ये कुरान करीम में भी सूरह क़ियामा में है और बुखारी शरीफ में भी रिवायत मौजूद है कि आप अलैहिस्सलाम को शुरू शुरू में ऐसा महसूस होता कि मुझे साथ साथ पढ़ना चाहिए, ऐसा ना हो कि कोई लफ्ज़ फिर निकल जाए, तो इसकी वजह से आप पर बहुत बोझ आता था। आप भी देखते हैं, आप एक चीज़ सुन भी रहे हो और उसको साथ दोहराने की कोशिश भी कर रहे हो तो कितना मुश्किल है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया इस मामले में आप जल्दी ना करें जब तक आप पर कुरान की वही पूरी ना हो जाए। समझ गए? वकुल, और फिर वजीफ़ा भी दिया अल्लाह पाक ने, असबाब की हो और फिर वजीफ़ा भी हो, और फरमाया पढ़ते रहे रब ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा, मेरे इल्म में इजाफा फरमा। तो देखिए ये वजीफ़ा भी है, इंसान मेहनत भी करे, कोशिश भी करे, उस्ताद की बात लिखे भी, याद करने की कोशिश भी करे, फिर नमाज के बाद वज़ाइफ भी पढ़े। हम ये कुछ भी नहीं करते और फिर इम्तिहान से पहले वज़ाइफ पे ज़ोर लगा लेते हैं कि इम्तिहान से पहले कोई वजीफ़ा मिल जाए और फिर उस वजीफ़े की बुनियाद पर हम करीब करीब पोजीशन के हो जाए, तो नहीं हो सकता। वलकद अहिदना इला आदम मिन क़ब्लु, लिखे इजमाल क़िस्सा व जिबिल्लत इंसान का बयान, इजमाल क़िस्सा। अब जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जो क़िस्सा है कि आप जन्नत से उतारे गए ना, उस क़िस्से का एक इजमाल आ रहा है और उसके साथ साथ इंसान की जिबिल्लत, जिबिल्लत इंसान का बयान, फितरत को कहते हैं। इस क़िस्से से अल्लाह पाक ने इंसान को उसकी फितरत की बहुत सारी बातें समझाई। बात समझिए, फरमाया वलकद अहिदना इला आदम मिन क़ब्लु, और हमने आदम अलैहिस्सलाम से अहद ले रखा था, मिन क़ब्लु पहले से, क्या ले रखा था, अहद, एक वादा ले रखा था कि ये पूरी जन्नत में आप रहें, जहाँ चाहें रहें, जो चाहें खाएं, जहाँ चाहें जाएं, सब कुछ करें, लेकिन ये फ़लाँ जो पौधा है इसके पास नहीं जाएंगे आप, मना किया था हमने। लेकिन फनसिया, उनसे भूल हो गई, उनसे क्या हो गई, उनसे भूल हो गई, और वलम नजिद लहू अजमा, हमने नहीं पाया उनका पुख्ता इरादा। देखें अजम किसको कहते हैं, पुख्ता इरादे को। आप हजरात ने मिश्कात में पढ़ा है और हदीस की किताबों में भी है
कि इंसान की पकड़ जो है वो कौन से ख्याल पर होती है? अज़म पर होती है। इंसान को जितने ख्यालात आते, एक मिसाल के तौर पे नऊज़ु बिल्लाह, अगर इंसान एक जगह बैठकर गुनाह को सोच रहा है, ख्यालात आ रहे हैं उसको, तो क्या गुनाह का आने वाला हर ख्याल काबिल मुआख़ज़ा है, काबिल पकड़ है? ऐसा नहीं है। तो वो शेर आपने पढ़ा है ना, मरातिबुल क़स्द खम्सुन हाजिसुन ज़करू फ़ख़ातिरुन फ़हदीसुन नफ़्सी फ़स्तमा यलीही हम्मुन सुम्मा अज़्मुन कुल्लुहा रुफ़िअत सिवल अख़ीरी फ़फ़ीहिल अख़्ज़ु क़द वक़ा। ऐसा ही है ना, कुछ याद पड़ता है? तो देखिए इसमें पांच मरातिब बताए, मरातिबुल क़स्द खम्सुन, के क़स्द और इरादे के मरातिब कितने हैं? मरातिबुल क़स्द खम्सुन हाजिसुन, सबसे पहला मरतबा क्या है? हाजिस है। ज़करू फ़ख़ातिरुन नंबर दो, फ़हदीसुन नफ़्स नंबर तीन, वस्तमा इसको गौर से सुन लो फरमाया, यली ही हम्मुन हम नंबर चार है दोस्तों, सुम्मा अज़्मुन और अज़्म नंबर पाँच है। लेकिन आगे क्या फरमाए? कुल्लुहा रुफ़िअत, सबके मामले को उठा दिया गया, उस पर कोई पकड़ नहीं, सिवल आखिरी सिवाय आखिरी वाले, और आखिरी कौन सा है? अज़्म है। फ़फ़ीहिल अख़्ज़ु क़द वक़ा, कि आखिरी वाले में पकड़ वाक़े हो चुकी। वो देखिए अज़्म पे पकड़ है, और अज़्म क्या होती है? ऐसा पुख्ता इरादा कि इंसान इरादा ऐसा कर ले कि अगर अब कोई चीज़ माने नहीं बनी तो ये उसको कर गुजरेगा। तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से निसियान हुआ, अज़्म नहीं था, मालूम हुआ कि कोई जुर्म आपसे सरज़द नहीं हुआ है। तो अज़्म का क्या तर्जुमा लिखा? पुख्ता इरादा। वइस कुलना लिल मलाइकति इस्जुदु, लिख के तफसील क़िस्सा, अब उस क़िस्से की तफसील आ रही है। और याद करें जब हमने फ़रिश्तों से कहा इस्जुदु लि आदम, सब के सब सजदा कर लो आदम को, किसको? आदम अलैहिस्सलाम को सजदा कर लो। अब ये बहस के भाई ऐन आदम को हुआ, सिमत आदम को हुआ, ये बातें तो सूरह बकरा में आप हजरात पढ़ चुके हैं, और जो इस साल दौरे तफसीर पढ़ रहे हैं तो वह आइंदा साल का इंतज़ार करें इंशाल्लाह। आदम अलैहिस्सलाम को सजदा कर लो, फसजदु इल्ला इबलीस, सब के सब ने सजदा किया सिवाय किसके? इबलीस के। अब देखें ये बात याद रखें कि हुक्म फरिश्तों को था, और इबलीस तो फरिश्ता नहीं है ना, है नहीं है, तो इबलीस ने इनकार किया। तो कोई कह सकता है कि भाई इबलीस को तो हुक्म ही नहीं था, हुक्म तो किसको था? फरिश्तों को। लेकिन इबलीस चूंकि उनके साथ था मुस्तकिलन, और उसूल ये है कि किसी के साथ मुस्तकिल जो होता है वो हुक्म में उनके साथ शामिल हो जाता है, समझ में आ गए? वो हुक्म में उनके साथ शामिल हो जाता है। यहां भी यही हुआ। तो इबलीस चूंकि मुस्तकिल वही था, अबा उसने क्या किया? इनकार का, मैं तो नहीं करता हूं। फ़कुलना हमने कहा या आदम ओ ए आदम इन्नहा ज़ादुवुल्लक वलिज़ौजिका, बेशक ये आपका भी दुश्मन है, वलिज़ौजिका आपकी ज़ौजा, ज़ौजा कौन है? हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम, उनका भी दुश्मन है। फ़ला युख़रिजन्नकुमा मिनल जन्नति, हरगिज़ ये आप दोनों को जन्नत से न निकाल दे, निकलवा दे, ये तर्जुमा होगा, आप दोनों को जन्नत से न निकलवा दे। फतशका, वरना तो मुसीबत में पड़ जाओगे, ये तर्जुमा है। किस में पड़ जाओगे? मुसीबत में। ये जहाँ पर बड़ों का तस्किरा होता है वहाँ अल्फाज के तर्जुमे में एहतियात मलहूज़े खातिर हो, ये बहुत नाजुक मकामात होते हैं। और बातिल परस लोग जो होते हैं ना, वो ऐसे मौक़ों से भरपूर फ़ायदा उठाते हैं, समझ गए? वो कहते हैं देखें आपके बड़ों ने ये तर्जुमा लिखा, ये तर्जुमा लिखा, ये तर्जुमा लिखा। तो फतशका, वरना मुसीबत में पड़ जाओगे। इन्नलका अल्ला तजुआ फीहा वला तारा, और फिर अल्लाह पाक ने उनको जन्नत के फवाइद और फजाइल भी सुना है, ताकि ये हजरत यहीं पर मुतमईन होके रहे।
अल्लाह ने फरमाया बेशक तुम्हारे लिए इस जन्नत में अल्लाह तजुआ फीहा न आपको इसमें भूख लगेगी भूख वला तारा और न आप इसमें बेलिबास होंगे न आप इसमें सतर भी नहीं खुलेगा आपका भूख भी नहीं लगेगी وَإِنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا بے شک نہ آپ کو اس میں پیاس لگے گی وَلَا تَضْحَى اور نہ آپ دھوپ میں جلیں گے دھوپ میں جلیں گے فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانُ پھر شیطان نے ان کو وسوسہ ڈال دیا کیا ڈال دیا دل میں خیال ڈال دیا دل میں وسوسہ ڈال دیا کس طرح وسوسہ کس طرح ڈالا بیان وسوسہ یہ قال یا آدمو کہنے لگا اے آدم هل ادلك على شجرة الخلد دیکھیں جو نیک لوگ ہوتے ہیں نا ان کو بھٹکانے کے لیے بھی نیکی والی تعبیرات اور اصطلاحات استعمال ہوتی اسی راستے سے ان کو پکڑا جاتا ہے اس لیے کہ گناہ کو تو وہ سننا نہیں چاہتے تو انہی کے لب و لہجے اور انداز میں ترتیب بنا لی جاتی اس لیے باطل جب ایسے قیمتی لوگوں کو پکڑتا ہے تو ان کا گیٹ اپ بنا لیتا ہے ان کا حلیہ اختیار کر لیتا ہے اور پھر آ کر کچھ دن اس کی مجالست اختیار کر لیتا ہے اور اس کی توجہ جب لے لیتا ہے تو پھر اس کو اس خیر کے راستے کی کمزوریاں گنواتا ہے کہ دیکھو یہ معاملہ ہے یہ معاملہ ہے یہ معاملہ ہے بات سمجھ گئے اس لیے ہر جو ہے بنے ہوئے چہرے اور لباس والے کو خضر نہ سمجھیں لباس خضر میں اکثر راہزن بھی ہوتے ہیں اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر خود ہی جو ہے نا انسان میں پہچان کی صلاحیت ہوتی ہے ورنہ حضرت خضر علیہ السلام کے لباس میں بہت سارے ڈاکو بھی گھوم رہے ہوتے ہیں اور وہ آ کے انسان کو ذہنن خراب کرتے ہیں طالب علم کو اس کی طالب علمی سے خراب کرتے ہیں نمازی کو اس کے نماز کے ماحول سے مسجد سے خراب کرتے ہیں اہل دعوت و تبلیغ کو ان کے کام سے خراب کرتے ہیں اہل جہاد و قتال کو ان کے کام سے خراب کرتے ہیں اہل تصوف و تزکیہ کو ان کے کام سے خراب کرتے ہیں سمجھ گئے تو یہ سارے انداز ہوتے ہیں کہ یہ جس میدان میں جڑا ہوا ہے اس کو اس میدان سے خراب کیا جائے شروع میں آ کر آپ کے ساتھ سات آٹھ دن رہے گا اور پھر نوے دن کہے گا کہ ہم بھی ہیں اس میں رہے ہیں بہت عرصہ آپ کو پتہ نہیں ہے اندر کیا کچھ ہوتا ہے آپ کو پتہ نہیں ہے آپ کہیں گے اچھا بھائی کیا ہوتا ہے چھوڑ دے کوئی مسئلہ ایسی غیبت ہو جائے گی اس میں ایسے ہی غیبت ہو جائے گی وہ چٹکلا چھوڑ کر آپ کے ذہن میں ایک تشویش ڈال دے گا اور پھر ایک ایک دن آ کر آپ کو ایک ایک خرابی ڈیڑھ ڈیڑھ خرابی دو دو خرابیاں بتائے گا پندرہ دن کے بعد جب اٹھ کر جائے گا آپ سے تو آپ بھی مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے اٹھیں گے کہ بھئی ان کی ایسی کی تیسی یہ تو واقعی جو ہے ایسے لوگ بات سمجھ گئے اس لیے انسان جہاں سے فیض حاصل کر رہا ہو اس کے لیے وہاں کی عقیدت بھی 100% کیا ہے ضروری ہے اس لیے ایک عالم نے بڑی عجیب بات کی کہ ہمارے اکابر دیوبند کی قبولیت کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے جن حضرات کو تیار کیا تو ان کو اعتقادی درستگی بھی دی اور عقیدت کی درستگی بھی دی عقیدہ بھی ان کا صحیح کیا اور عقیدت بھی ان کی صحیح کی بات سمجھ گئے تو اب ہمارا مسئلہ کیا ہے کہ جہاں سے ہم اپنے عقیدے کو اعمال کو علم کو صحیح کر لیتے ہیں عقیدت صحیح نہیں کرتے سب کچھ حاصل کرنے کے بعد ایک دن اٹھیں گے اور کہیں گے کہ نہیں بھائی یہ لوگ تو ایسے ہی تو اعتقاد بنا عقیدت نہیں بنی بات سمجھ گئے باطل عقیدت پہلے بناتا ہے اعتقاد تو اس کا کام اور مشن نہیں ہے نا جتنے دنیا میں باطل ہے انہوں نے عقائد بنانے ہیں یا بگاڑنے بگاڑنے ہیں نا باطل تو عقائد کو بگاڑے گا لیکن وہ محنت کس راستے پہ کرتا ہے عقیدت کے راستے پہ وہ عقیدت اس لیے جتنے باطل نظریات دنیا میں آپ کو ملیں گے ان کے لوگوں کو آپ دیکھیں وہ اپنے بڑوں کے پیچھے ایسے کھڑے ہوتے ہیں ہاتھ باندھ کے ایسے کھڑے ہوتے ہیں عقیدت ان کے اندر ڈال دی جاتی تو اس لیے ان باتوں میں بہت زیادہ احتیاط کریں دوستو
तो शैतान को पता था कि ये तो पाकबाज लोग हैं, इनको उल्टा सीधा तो कह नहीं सकता हूं। तो उसी रास्ते से उनको मुतासिर करते हुए कहा, या आदमो, ए आदम अलैहिस्सलाम, हल अदुल्लुका अला शजरतिल खुल्दि व मुल्किल ला यबला, क्या मैं आपकी रहनुमाई न करूं हमेशगी के दरख्त पर। खुल्द किसको कहते हैं? हमेशगी। हमेशगी का एक दरख्त है, व मुल्किन, और ऐसी बादशाहत है, ला यबला, जो कमज़ोर नहीं पड़ेगी। बात समझ गए? तो यहाँ तो नहीं, लेकिन दूसरे मकामात पर, जैसे सूरह आराफ में तफसील है कि शैतान ने आके कहा कि आपको पता है कि अल्लाह पाक ने क्यों मना किया इस दरख्त से? आज़ाद अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं, कहा इसलिए कि इस दरख्त का फल जो खाएगा तो वो क्या हो जाएगा? दाइमी हो जाएगा, उसको कभी मौत नहीं आएगी। तो क्या आप इस मकाम क़ुर्ब में, अल्लाह के क़ुर्ब में रहना नहीं चाहते? रहना तो चाहता हूँ। तो अगर रहना चाहते हैं तो ये फल खा लें, हमेशा हमेशा के लिए अल्लाह के मकाम क़ुर्ब में आ जाएंगे। देखिए वही रास्ता इस्तेमाल किया ताकि ज़हनी तौर पर वो हो जाए। फ़अकला मिन्हा, दोनों ने उसमें से खा लिया, दोनों ने उसमें से खा लिया। फ़बदत लहुमा सौआतुहुमा, बस उन दोनों की शर्मगाहें ज़ाहिर होने लग गई। क्या होने लग गई? ज़ाहिर होने लग गई। सौआत कहते हैं किसको? शर्मगाह को, छुपाई जाने वाली चीज़ें, वो ज़ाहिर होने लग गई, इसलिए कि वो अल्लाह पाक के हुक्म में कोताही सामने आ गई ना, कमज़ोरी। तो फौरन क्या हुआ? उनकी शर्मगाहें खुलने लग गई। लेकिन देखें हया क्या होती है। वतफ़िका यक्सिफ़ान अलैहिमा मिन वरक़िल जन्ना, दोनों के दोनों अपनी शर्मगाहों पर जन्नत के पत्ते चिपकाने लगे। हालांकि कोई तीसरा फर्द तो नहीं है वहां पर, लेकिन बाहया जो होता है ये हर जगह पे बाहया होता है, हर जगह पे बाहया होता है। तो लिहाजा जैसे ही देखा कि भाई सतर खुल रहा है, तो जो जन्नत के पत्ते थे वो फौरन लेकर अपनी शर्मगाहों पे लगाने लग गए ताकि ये छुपी रहे। वासा आदम रब्बहु फगवा, आसा का क्या तर्जुमा करेंगे? कसूर कर बैठे, कसूर, कसूर कर बैठे आदम अलैहिस्सलाम अपने रब का। क्या कर बैठे? कसूर कर बैठे आदम अलैहिस्सलाम अपने रब का। फगवा, बस उनका ऐश ख़त्म हो गया। बस उनका ऐश ख़त्म हो गया। एक तर्जुमा ये किया गया के फगवा, बस ज़मीन पे उतर आए, ज़मीन पे उतर आए। सुमश तबाहु रब, फिर उनके रब ने उनको चुन लिया, उनके रब ने उनको चुन लिया। बाज दफ़ा कोई ग़लती किसी बड़े खैर की बुनियाद होती है दोस्त, कोई ग़लती इंसान से हो जाती है लेकिन अल्लाह पाक उसकी बरकत से किसी खैर की बुनियाद रखना चाहते। यहाँ भी ऐसा था, कायनात को बसाना था। अगर आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में होते तो हम होते? कोई भी नहीं होता दोस्तों, इसलिए कि वहाँ तो तवालुद और तनासुल नहीं है, वहाँ तो अफजाइश नस्ल नहीं है, औलाद नहीं है वहाँ पर। तो इसलिए हदीस पाक में आता है कि जन्नत की जितनी नेमतें हैं वो बराए तलज्जुज़ हैं, और ये जो रिवायत में हूरों का मिलना है ये बराए तलज्जुज़ है। और एक रिवायत में आता है कि जन्नती की ख्वाहिश होगी कि भाई मेरे बच्चे हो जाएं, तो सिर्फ उसके शौक़ को पूरा करने के लिए हूर से उसके बच्चे होंगे, लेकिन वो औलाद हकीकी की मानिंद नहीं होंगे। बात समझ में आ गई? ये सिर्फ एक तकमील लज्जत का ज़रिया है दोस्तों। तो अल्लाह पाक ने उनको चुन लिया, चुन लिया, चुन लिया किसके लिए? यानी ज़मीन की खिलाफत के लिए। फताब अलैहि, और फिर उन पर खुसूसी तवज्जो दी। वहदा, और उनको हिदायत पर कायम रखा, ये तर्जुमा लिखेंगे, और उनको हिदायत पर, हिदायत पर कायम रखा। क़ाल अहबिता मिन्हा जमीआ, अब अल्लाह हुक्म दे रहे हैं इनको, फरमाया उतर जाओ दोनों, मिन्हा,
मिन्हा, कहाँ से? इस जन्नत से उतर जाओ जमियान सब के सब, बाज़ों कुमले बाज़न अदुवन, इस हाल में कि आपस में एक दूसरे के दुश्मन बन जाओगे। अब सवाल ये है कि ये तो थे दो, लेकिन अल्लाह ने फरमाया जमियान और आगे फरमाया बाज़ुकुम। तो इसकी आसान तफसीर ये है कि चूँकि ज़ुर्रियत आदम उनकी पुश्त में थी ना, है ना? आदम अलैहिस्सलाम की सारी ज़ुर्रियत कहाँ थी? उनकी पुश्त में अल्लाह पाक ने रखी हुई थी। अब जो हुक्म हो रहा है आदम अलैहिस्सलाम को, तो पूरे नीचे आएंगे, सब के सब आएंगे। इसलिए फरमाया कि सब के सब उतर जाओ, यानी ज़ुर्रियत भी आपके साथ ही चली जाएगी। और आगे चलकर इस ज़मीन में क्या होगा, जब ये ज़ुर्रियत फैल जाएगी, तो जब अफराद ज़्यादा हो जाते हैं तो इख्तिलाफ़ भी ज़्यादा हो जाता है। तो बाज़ुकुम लिबाज़िन अदू, आगे चलकर एक वक्त आएगा कि यही ज़ुर्रियत आदम आपस में एक दूसरे के क्या बनेंगे, दुश्मनी पे उतर आएंगे। फ़इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन, पस जब तुम्हारे पास आ जाए मेरी तरफ से हिदायत। अब ये खिताब ज़ुर्रियत आदम को है दोस्तों, जब तुम्हारे पास आ जाए मेरी तरफ से हिदायत। फमन तबिया हुदाया, तो जिसने मेरी हिदायत की पैरवी की, फला यज़िल्लु वला यश्का, तो न वो गुमराह होगा। लिखे फिद दुनिया, यज़िल्लु के नीचे क्या लिखेंगे, वो गुमराह नहीं होगा दुनिया में। वला यश्का, और न वो महरूम होगा, क्या लिखेंगे, फिल आखिरत, न वो महरूम होगा आखिरत में। वमन अरज़ अन ज़िक्री, लिखे महरूमीन का अंजाम, महरूमीन का अंजाम सुने। पर मैं जिसने एराज किया मेरी याद से, मेरे ज़िक्र से, फ़इन्न लहू मईशतन ज़नका, तो बेशक उसका जीना तंग होगा। मईशतन कहते हैं जीना या ज़िंदगी, उसकी ज़िंदगी क्या हो जाएगी, ज़नका, तंग हो जाएगी। वनख्शुरुहु यौमल क़ियामति अमा, और हम उसको उठाएंगे क़ियामत के दिन अंधा बनाकर, जो अल्लाह की याद से मुंह फेर के ज़िंदगी गुजारता है। एक तो ज़िंदगी तंग हो जाती है दोस्त, क्या हो जाती है, तंग। तो अब एक बड़ा मसला है, लोग कहते हैं भाई महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई, गुजारा नहीं हो रहा है, मामलात हल नहीं हो रहे, मसाइल हल नहीं हो रहे। लेकिन मजाल है कि तस्बीह को हाथ लगाते, जिक्र की तरफ कोई तवज्जो नहीं होती, आमाल की तरफ कोई तवज्जो नहीं होती। बैठे बिठाए ऐसा तावीज़ चाहिए जो इनको रातों रात अरबपति और करोड़पति कर दें, बात समझ में। लेकिन वो तावीज़ ले जाकर भी उनको अंदाज़ा होता है कि न अरबपति है, न करोड़पति है, न लखपति है, बल्कि दूध पत्ती चाय भी नहीं है, है ना? आखिरी दर्जा तो दूध पत्ती का रह गया। तो वो इसलिए नहीं है कि अल्लाह पाक का जो ज़ाबता है वो है ज़िक्र का, अल्लाह की याद का, और अल्लाह की याद नमाज के बाद होती है, सबसे कबूलियत वाला वक्त वो है। तो एक इंसान जब नमाज का अहतमाम, ज़िक्र का अहतमाम, दुआ का अहतमाम करता है, तो कम रोज़गार में भी अल्लाह पाक रिज़्क में बरकत डाल देते हैं, काम चल रहा होता है दोस्त, समझ गए? तो इसलिए ख़ुद भी ज़िक्र की पाबंदी का मिजाज बनाएं और घर में भी एक माहौल दें दोस्तों। ये जो बेकार हम बैठकर मजलिसें लगाते हैं ना, घंटों घंटों गीबतों में ज़ाया करते हैं, तो थोड़ा सा अपनी इस इल्मी ज़िम्मेदारी का भी एहसास करें। जब घर जाएं तो उनको तस्बीहात के फ़ज़ाइल भी बताएं, तरीक़ा भी बताएं, और तरगीब भी दें उनको, समझ गए, तरगीब भी दें। हाँ, एक फ़वाइद क़ुयूद के तौर पे एक ज़िमनी बात अर्ज करूँगा, लेकिन उनका शेख बनने की कोशिश मत कीजिए, समझ गए? बाज़ दफ़ा शैतान कहते भाई आपने तो सबको ज़िक्र पे लगा दिया, अब आप इनके शेख कामिल बन गए। कामिल, यकीन करें तीसरे दिन अगर उनका मत्था घूम गया तो सब शेखियत जो है वो वहीं पर हो जाएगी। घर वाले नहीं मानते शेख, ख्याल करें, ठीक है ना? तो इसमें एहतियात कीजिएगा।
وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى اور ہم ان کو اٹھائیں گے قیامت کے دن اندھا بنا کر. قال ربي یہ شخص کہے گا اے میرے رب لم حشرتنی اعمى آپ نے کیوں مجھے اندھا بنا کے اٹھایا. وقد كنت بصيرا جبکہ میں تو دیکھ سکتا تھا, یعنی کہاں پر, دنیا میں, دنیا میں تو میں دیکھا کرتا تھا. قال اللہ فرمائیں گے كذلك اتتك آياتنا فنسيتها اسی طرح تیرے پاس ہماری آیتیں پہنچتی تھیں, اسی طرح تیرے پاس ہماری آیتیں پہنچتی تھیں یعنی دنیا میں. فنسیتھا تو نے اس کو بلایا, بلانے سے مراد یعنی عدم توجہ, دنیا میں تو نے ہماری باتوں پر کوئی توجہ نہیں دی. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى اسی طرح آج کے دن تجھے بھی بلا دیا گیا. تجھے بھی, یہاں پر ایک بات یاد رکھے ورنہ اشکال ہوگا, کہ بلانے کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ اس کو چھوڑ دیا جائے گا, ایسا تو نہیں ہے. مقصد کیا ہے, تنسا تیری فریاد کی کوئی پرواہ آج نہیں کی جائے گی. بلانے سے مراد کیا ہے, تیری فریاد کی آج کوئی پرواہ نہیں کی جائے گی. جس طرح تم نے دنیا میں ہماری باتیں سنی اور بے پرواہی کا شکار ہوئے, آج ہم سے بھی کسی پرواہ کی امید مت رکھو. وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ لکھے قانون خداوندی, قانون, اب اللہ پاک کا ایک قانون فرمایا, اسی طریقے سے نجزی ہم بدلہ دیتے ہیں من ہر اس شخص کو, اسرفا جو حد سے بڑھ جائے, تجاوز کر جائے, حد سے بڑھ جائے, وَلَمْ يُؤْمِن بِآيَاتِ رَبِّ اور اپنے رب کی آیتوں پر ایمان نہ رکھے, وَالْعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى اور آخرت کا عذاب تو زیادہ سخت ہے, وَأَبْقَى اور دیر پا ہے, اور دیر پا ہے. اَفَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ لکھے تخویف دنیاوی, تخویف دنیا کا ڈراوا اللہ پاک بیان فرمائے. افلم یہدی, یہدی کا ترجمہ لکھ کے یتبین, یتبین کیا ان لوگوں پر واضح نہیں ہوا, کیا ان لوگوں پر یعنی یہ جو کفار ہیں, کیا ان پر واضح نہیں ہوا کہ کم اہلکنا قبلہم من القرون ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو, قرون قومیں, ان سے پہلے کتنی قوموں کو ہم نے ہلاک کر دیا, یمشون فی مساکنہم اور یہ لوگ چلتے پھرتے ہیں, فی مساکنہم ان کے ٹھکانوں میں, رہائش کی جگہوں میں. اس لیے کہ مدینہ کے اطراف میں کئی آبادیاں تھیں جو سابقہ امتوں کا مسکن رہی تھی, سمجھ گئے, بہت ساری آبادی. اس لیے مدینہ کی آبادی سے نکل کر آج بھی وادی حجر ہے, وادی حجر, اور اسی طریقے سے تبوک کے قریب بھی یہ پچھلی امتوں کے جو وادیاں ہیں وہ یہاں پر ہیں. اب اس کو کھول دیا گیا, لوگ جا کے اس کو دیکھتے ہیں, عبرت کا ایک سامان ہے. تو یہ ان جگہوں پہ آتے جاتے تھے عرب کے لوگ, تو اللہ پاک نے فرمایا یہ لوگ ان ٹھکانوں کو دیکھتے نہیں ہیں کہ ہم نے ان لوگوں کے ساتھ کیا کیا. ان فی ذلک لآیات لأولی النہی بے شک ان باتوں میں لآیات نشانیاں ہیں, لأولی النہی عقل والوں کے لیے, ولولا کلمۃ سبقت من ربک لکھے امہال مجرمین و ازال شبہ, امہال مجرمین و ازال شبہ, دو باتیں. ایک تو یہ فرمایا کہ مجرمین کو اللہ پاک مہلت دیتے ہیں, اور یہ کہ یہاں پر ایک شبہ کا ازالہ بھی ہے. اب شبہ کیا ہے جس کا ازالہ ہے, شبہ وہی مشہور شبہ ہے کہ اگر واقعی آپ سچے پیغمبر ہیں اور واقعی عذاب کا آنا برحق ہے تو آ کیوں نہیں جاتا, اتنا عرصہ کیوں گزر گیا, آپ ڈراتے ہیں کہ جی عذاب آئے گا اور یہ ہوگا وہ ہوگا, تو ہم تو آپ کو 10 سال سے ستا رہے ہیں, 15 سال سے تنگ کر رہے ہیں, ایک پتھر اوپر سے نہیں آیا, تو یہ کب آئے گا. تو اللہ پاک نے اس شبے کا بھی ازالہ فرمایا, فرمایا وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِن رَبِّكَ
अगर न हो चुका होता एक फैसला तयशुदा आपके रब की तरफ से। कलिमतुन का तर्जुमा लिख के फैसला, अगर एक फैसला सबकत पहले से तयशुदा, पहले से तयशुदा ना होता मेरे रब का आपके रब की तरफ से। इसके नीचे लिख के बितखीरिल अजाब, बितखीरिल फैसला किस चीज़ का, अजाब में ताखीर का, इसलिए कि अल्लाह पाक ने हुजूर अलैहिस्सलाम की बरकत से ये फरमा दिया था कि आपकी उम्मत पर अजाब फौरी नहीं आएगा। तो अल्लाह ने फरमाया अगर ये फैसला पहले से तयशुदा न होता आपके रब की तरफ से, लकाना लजाम वाजलुम मुसम्मा, काना की ज़मीर अजाब की तरफ है, वो अजाब लाजिमी उतर आता, वो अजाब लाजिमी उतर आता यानी फौरी तौर पे। अच्छा आगे है व अजलुम मुसम्मा, वाव के नीचे लिखे अत्फुन अला कलिमतिन, अत्फुन अला, ये जो वाव है वाव हर्फ अत्फ है ना, दो बातें होती हैं तो उसके बीच में जैसे उर्दू में हम कहते हैं और, तो इस वाव का अत्फ किस पे हो रहा है, लफ्ज़े कलिमतुन पर हो रहा है, तो इस पर भी लौला दाखिल है। अब तर्जुमा क्या होगा दोस्तों, अब गौर करें, अब लकान लिजामन का तर्जुमा आप बाद में करें तो बिल्कुल आसान हो जाएगा। अब क्या तर्जुमा होगा, वलौला कलिमतुन सबकत मिन रब्बिका, अगर न होता एक फैसला पहले से तयशुदा आपके रब की तरफ से, व अजलुम मुसम्मा, और अगर न होता एक वक्ते मुकर्रर, तो कितनी बातें हो गई, दो, एक तो अल्लाह पाक का एक तयशुदा फैसला है कि अजाब जल्दी नहीं आएगा इस उम्मत पर, दूसरा अल्लाह पाक ने हर चीज का एक वक्त क्या कर दिया है, मुकर्रर कर दिया। अगर ये दो बातें न होती तो लकाना लिजामा, तो ये अजाब लाजिमी तौर पे उतर चुका होता। तो ये तो तुम पर अल्लाह का एहसान है और तुम कह रहे हो जल्दी आ जाए, बात समझ गए। फसबिर आलमा यकुलूना, लिखे आयत तशजीअ नंबर 5 व फराइज खातमुल अंबिया, व फराइज खातमुल अंबिया, हुजूर अलैहिस्सलाम के फराइज और जिम्मेदारियों को भी बयान किया, फरमाया फसबिर आलमा यकुलूना, फसबिर के नीचे लिखे फरीजा नंबर 1, पहला फरीजा क्या है, फरमाया आप सब्र कीजिए इनकी कही हुई बातों पर, ये जो ऊट पटांग और ऑल फॉल और उल्टी सीधी बातें करते हैं ना कि आप ऐसे हैं और आप वैसे हैं, आप सब्र की परवाह ना करें। हर बात की परवाह दोस्तों हामिलीन नबूवत को नहीं करने चाहिए। अगर आपने भी आम दुनिया की तरह के ये मुझे क्यों देख रहा है और जी इसने ये क्यों कहा और जी इसने ये क्यों बोला, फिर वहीं पे कुर्सी लगा के बैठ जाए, आपका सफ़र आगे नहीं चल सकता। बड़े लोग जो होते हैं वो अपना सफ़र जारी रखते हैं, दाएं बाएं की आवाज़ों पर बातों पर कोई परवाह भी नहीं करते। तो यही लोग क्या होते हैं, अपने मंजिल को पहुंच जाते हैं, समझ में आ गए। तो इसलिए अल्लाह पाक ने फरमाया इनकी बातों पर आप क्या करें, सब्र, सब्र से मुराद क्या है, परवाह ना करें। वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका क़ब्ल तुलूउ शम्सि, नंबर 2, फरीजा नंबर 2 क्या है, फरमाया अपने रब के हम्द की तस्बीह पढ़ें, हम्द की, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, क़ब्ल तुलूउ शम्सि, कब, फरमाया सूरज के तुलू होने से पहले, तुलू शम्स के नीचे लिख के नमाज फजर। अब देखिए पांचों नमाजें साबित होंगी कुरान से, सूरज तुलू होने से पहले की नमाज कौन सी है, फजर है ना, वक़ब्ल गुरूबिहा, और सूरज के गुरूब होने से पहले कौन सी, असर, व मिन आना इल्लैल फसब्बिह व अत्राफ़ अन्नहार, और रात के, रात की घड़ियों में भी, रात की घड़ियों में, तो क्या कौन सी नमाज है, मगरिब और इशा, रात शुरू हो जाती है ना,
مغرب بھی اور رات کی گھڑیوں میں بھی فسبح اللہ کی تسبیح پڑھیں، واطراف النہار اور دن کے اطراف میں بھی. یہ کون سی ہے؟ زہر، جب بالکل دن اپنے عروج پہ آ جاتا ہے روشنی. تو یہ پانچ نمازیں بھی گویا اشارت النس سے ثابت ہو گئی. کس سے؟ اشارت النس سے. تو ان اوقات میں آپ اللہ کی حمد اور تسبیح پڑھیں، یعنی نماز کا اہتمام کریں. لعلک ترضا، لکھیں ثمرہ، ثمرہ سا کے ساتھ. نتیجہ کیا ہوگا؟ تاکہ اللہ آپ سے خوش ہو جائے، راضی ہو جائے. ولا تمدن عینیک، لکھیں فریضہ نمبر تین، اور آپ ہرگز دراز نہ کریں اپنی آنکھوں کو، اپنی آنکھوں کو دراز نہ کریں، یعنی استعمال نہ کریں. الا ان چیزوں کی طرف، ما متعنا بھی، جو ہم نے فائدہ اٹھانے کے لیے دی ہے، جو ہم نے فائدہ اٹھانے کے لیے دی ہے، بھی اس دنیا میں، ازواجن، مختلف گروہوں کو، منہم، ان کافروں میں سے. ترجمہ دیکھ رہے ہیں؟ آپ ہرگز اپنی آنکھیں دراز نہ کریں ان چیزوں کی طرف جو ہم نے فائدہ اٹھانے کے لیے دی اس دنیا میں، مختلف گروہوں کو، ان کافروں میں سے. بات سمجھ گئے؟ ان کافروں کے پاس جو دنیا اور دنیا کے طرح طرح کے اسباب ہیں نا، یہ کس نے ان کو دیے؟ یہ ہم نے دیے ہیں، اللہ پاک فرما رہے ہیں. کس نے دیے؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے. لیکن فرمایا آپ ان کی طرف دیکھے بھی نہیں، آپ ان کی طرف دیکھے بھی نہیں. کیوں؟ زہرت الحیات الدنیا، کہ وہ دنیاوی زندگی کی زینت ہے. کون سی زندگی کی؟ دنیاوی زندگی کی زینت ہے. لنفتنہم فی، کیوں دیے ہم نے؟ تاکہ اس کے ذریعے سے ہم ان کافروں کو آزمائیں. ورزق ربک خیر وابقا، اور آپ کے رب کا جو رزق ہے، نیچے لکھے فی الآخرت، آپ کے رب کا رزق زیادہ بہتر ہے اور دیر پا ہے. تو آپ پریشان نہ ہو، یعنی ایمان والوں کو حکم دیا، ہمارے لیے تو آخرت کا ہے. وامر اہلک بالصلاۃ، لکھے فریضہ نمبر چار، فریضہ نمبر، حکم دے اپنے گھر والوں کو نماز کا. واستبر علیہا، اور خود بھی اس پر ڈٹ جائیے، خود بھی اس پر. بعض لوگ کیا کرتے ہیں، گھر والوں کو اٹھاتے ہیں، خود کروٹ بدل کے سو جاتے ہیں. اٹھو بھائی نماز پڑھ لو یار، جلدی پڑھ لو، ٹائم نکل رہا ہے، اور خود جو ہے نا بڑا کمبل اوڑھ کے عظیم خراٹے لیتے ہوئے سو جاتے. یہ بھی غلط ہے، خود بھی اٹھنا ہے پھر ان کو اٹھانا ہے. لا نسألک رزقا، ہم آپ سے نہیں پوچھتے ہیں رزق کے بارے میں، نہیں مانگتے آپ سے رزق کا کہ بھئی آپ نے کتنا کمایا، کہاں کمایا. ہم آپ سے رزق کا، روزگار کا سوال نہیں کرتے. اللہ اپنے پیغمبر سے فرما رہے ہیں، کیوں؟ نحن نرزقک، آپ کو رزق ہم دیں گے، آپ کو رزق ہم دیں گے. والعاقبۃ للتقوی، اور بہترین انجام ہے تقوی والوں کا. کن کا؟ اہل تقوی کا بہترین انجام ہے. وقالو، لکھے شکوا، شکوا کافروں کے جو شکوک اور شبہات ہیں. کافر کہنے لگے لو لا یأتینا بآیت من ربی، کیوں ہمارے پاس یہ لے کر نہیں آتے کوئی فرمائشی معجزہ اپنے رب کی طرف سے. آیتن کے نیچے لکھے فرمائشی معجزہ. کہتے تھے یہ سچے پیغمبر ہیں تو اپنے رب کی طرف سے کوئی فرمائشی معجزہ لے کے کیوں نہیں آتے. اولم تأتہم، لکھے جواب شکوا، کیا ان کے پاس نہیں آئی بینتو، وضاحت ان مضامین کی. یہ بینتو کے نیچے لکھیں، کیا ان کے پاس نہیں آئی وضاحت ان مضامین کی. ما فی الصحف الاولى، جو کہ پچھلی کتابوں میں تھے، جو کہ پچھلی کتابوں میں تھے، یعنی تورات، انجیل، زبور، یا جو صحائف پہلے آئے ہیں، ان تمام مقدس اور آسمانی کتابوں اور صحیفوں میں جتنی باتیں تھیں
मजामीन थे, खैर और शर की तफसील थी, क्या वो सारी बातें और उनका खुलासा इन काफिरों के सामने आ नहीं गया? किस में आया? कुरान में। इसलिए हाशिए पे लिखे, यानि कुरान में ये सब कुछ है। सुहफिल उला पर हाशिया लगाएं, यानि कुरान में ये सब कुछ है। इसलिए कहते हैं ना, कुरान करीम तमाम आसमानी बातों का और आसमानी कुतुब का एक खुलासा है। जितनी बातें उसमें थी उनकी सारी खुलासे की बातें यहाँ आ चुकी। और इनको क्या चाहिए, और कौन सा मौजज़ा चाहिए? बलो अन्ना अहलक ना हम लिखे हिकमत इरसाल खातमुल अंबिया, हिकमत इरसाल, इरसाल किसको कहते हैं? भेजने को। अल्लाह के आखिरी पैगंबर के भेजने की हिकमत क्या थी? अल्लाह ने फरमाया वलो अन्ना अहलक ना हम, अगर हम इन काफिरों को हलाक कर देते बेअज़ाब, इन अज़ाब देकर, मिन कबल ही, इससे पहले, कबल ही के नीचे लिख के कुरान, अगर कुरान उतारने से पहले हम इन काफिरों को हलाक कर देते ना इनके कुफ्र की वजह से, तो फिर क्या होता? लकालू, ये लोग क्या कहते क़्यामत के दिन? रब्बना लौला अरसलता इलैना रसूला, ए हमारे रब, आपने हमारी तरफ कोई रसूल क्यों नहीं भेजा? हमें तो जी कोई समझाने वाला ही नहीं आया, बताने वाला नहीं आया, रहनुमाई करने वाला नहीं आया। फनत तबिया आयातिका, तो हम आपकी आयात की इतबा कर लेते। मिन कबले, इससे पहले के, अन्नज़िल्ला व नख़्ज़ा, के हम जलील और रुस्वा होते। हम जलील और, ये जो हम आपकी अजाब की पकड़ में आए तो जलील और रुस्वा हो गए। तो अगर आपके पैगंबर आते तो हमें ये दिन न देखना पड़ता। तो ये एतराज़ ये कर सकते थे, अल्लाह फरमा रहे हैं, इसी वजह से हमने क्या किया, अपने आखिरी पैगंबर को इनमें मबऊस कर दिया। मिन कबले, इससे पहले के, नज़िल्ला, नज़िल्ला के नीचे लिखे फ़ी अनफुसिना, फ़ी, इंसान को अपनी ज़ात के अंदर जो शर्मिंदगी होती है ये ज़िल्लत है। और वनख़्ज़ा लिखे इंदा गैरिना, और दूसरे के सामने जो सुबकी महसूस होती है ना, सुबकी सीन के साथ, तो ये क्या होती है? ये एक रुस्वाई होती है। बात समझ गए? इसलिए कोई उल्टी सीधी बात करे तो आप कहते हैं भाई क्यों मुझे जलील और रुस्वा कर रहे हो? तो जलील अपनी ज़ात के एतबार से कि मैं अपनी नज़रों में गिर जाऊँगा, और रुस्वा बाकी लोगों के एतबार, भाई वो लोग भी सुन रहे हैं, देख रहे हैं मुझे, उनकी आंखों के सामने मुझे शर्मिंदा कर रहे हो। कुल लिखें जजर, जजर, अल्लाह ने फरमाया कुल ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए कुल्लुम मुतरब्बिसुन, सब के सब मुंतजर हैं, इंतज़ार में बैठे हुए, सब के सब इंतज़ार में हैं, यानी अंजाम के, किसके? वतरब्बसु, तुम भी इंतज़ार करो, तुम भी इंतज़ार करो। फसतालमूना, अन करीब जान लोगे कि मन असहाबु सिरात सवी, कौन सीधे रास्ते वाले हैं, सवी कहते हैं सीधे को, कौन सीधे रास्ते वाले हैं, व मन इहतदा, और कौन मंजिल मकसूद तक पहुंच गए। ये तर्जुमा है, इहतदा का क्या तर्जुमा है, और कौन मंजिल मकसूद तक पहुंच गए, ये अनकरीब पता चल जाएगा। बस बाकी लोग भी इंतज़ार कर रहे हैं कि क्या नतीजा निकलता है, और तुम लोग भी इंतज़ार की लाइन में बैठ जाओ, अनकरीब सब चीज़ें नुमाया होने वाली। ये सूरह ताहा दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह पूरी हो गई। आगे है 17वें पारे की पहली सूरत, सूरतुल अंबिया। तो इन दो सूरतों का आपस में रब्त क्या है, और फिर सूरतुल अंबिया का खुलासा क्या है आपके सामने? देखें, रब्त सूरह अंबिया ब सूरह ताहा हस्ब साबिक दलाइल नकलिया, दलाइल हस्ब साबिक, इसका क्या मतलब होता है? यानी जैसे पहले हुआ इसी तरह सूरह ताहा में दलाइल नकलिया थे, तो सूरह अंबिया में भी दलाइल नकली आएंगे। नीज सूरह ताहा के आखिर में फसतालमूना, देखे ना अभी अभी हमने जो आयत पढ़ी,
کہ فستعلمون عن قریب جان لوگے, تو فستعلمون سے قرب قیامت کا بیان تھا کہ قیامت میں جان لوگے نا, اور اس سورت کی ابتدا میں بھی اقترب للناس سے قرب قیامت کا بیان ہے. بات سمجھ گئے؟ یہ ہے ربط. خلاصہ سورہ انبیاء کیا خلاصہ ہے؟ نمبر ایک, دعوی سورت حصر علم الغیب فی ذات اللہ. پہلی بات تو یہ ہوگی کہ اس سورت کا ایک دعویٰ ہے سورہ انبیاء کا, اور وہ دعویٰ کیا ہے کہ علم غیب اللہ کی ذات میں بند ہے. علم غیب کس میں بند ہے؟ اللہ, اور کسی کے پاس نہیں. نمبر دو, تین دلائل عقلی آئیں گے. نمبر تین, ایک دلیل نقلی اجمالی آئے گی. نمبر چار, دس دلائل نقلیہ تفصیلی آئیں گے. نمبر پانچ, ایک دلیل وحی آئے گی. علاوہ ازیں, یعنی ان دلائل کے علاوہ زجرات, شکوے, ازالہ شبہات اور تخویفات کا بیان ہے. سمجھ گئے؟ آ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اقترب, اس کے نیچے لکھیں زجر. کیا لکھیں گے؟ زجر. اور شکوہ منکرین قیامت, یہی لکھا ہوا ہے, شکوہ منکرین قیامت. زجر بھی ہے اور منکرین قیامت کا شکوہ بھی. فرمایا کہ اقترب للناس, قریب ہوتا جا رہا ہے. اقترب کا ترجمہ کیا لکھیں گے؟ قریب ہوتا جا رہا ہے. للناس, ان لوگوں کے لیے. للناس کے نیچے لکھیں منکرین. ان لوگوں کے لیے حسابہم, حساب سے پہلے لفظ محذوف نکالیں گے, وقت حسابہم. کون سا لفظ؟ وقت. ان لوگوں کے لیے قریب ہوتا جا رہا ہے ان کے حساب کا وقت. وہم فی غفلت معرضون, اور یہ لوگ غفلت میں پڑ کر منہ پھیر رہے ہیں. معرضون کے نیچے کچھ لکھا ہے آپ کے بیاض میں؟ ہاں, کیا لکھا ہے؟ ہاں, عنت تأہو. اچھا, اصل میں یہاں پر بھی لکھا ہے عن التہویہ, عن التہویہ. جی, اچھا, با ہے آخر میں. تأہب, تأہب کہتے ہیں تیاری کرنے کو دوستوں. کس کو؟ اور یہ اعراض کر رہے ہیں عن التأہب, اس کی تیاری کرنے سے اعراض کر رہے ہیں. ما یأتیہم من ذکر من ربہم, لکھے تشریح غفلت. وہ غفلت کیسے ہے؟ فرمایا ان کے پاس جو بھی نصیحت کی بات آتی ہے, من ربہم, ان کے رب کی طرف سے, جو بھی نصیحت کی بات آتی ہے ان کے رب کی طرف سے, محدثن, محدثن تازہ بتازہ, تازہ بتازہ, جو کوئی تازہ نصیحت کی بات آتی ہے نا ان کے پاس, الا استمعوہ, مگر یہ کہ یہ اس کو سن لیتے ہیں, یہ اس کو سن لیتے ہیں. کس طرح؟ وہم یلعبون. واو کے نیچے لکھ کے حالیہ, اس حال میں کہ کھیلتے ہوئے, ہنسی کرتے ہوئے. انسان جب کسی چیز کو بے اہمیت کرتا ہے نا, تو بس کھیل کھیل کود کے اندر اس کہتے ہیں ہاں بھائی کیا کہہ رہے تھے آپ, وہ بولنے لگ جاتا ہے یہ اپنے مذاق گپ شپ میں لگا ہوا, تو یہ کوئی اتنی اہمیت والی بات نہیں ہے. سمجھ گئے؟ تو یہ اس بات کو سنتے ہیں اسے کھیل کود میں لگ کر. لاہیتن قلوبہم, غافل ہے ان کے دل. لاہیتن کا ترجمہ کیا ہے؟ غافل ہے ان کے دل. واسر النجو الذین ظلموا, لکھیں شکوہ. اب ان کا ایک شکوہ آ رہا ہے. فرمایا چھپ کر سرگوشی کی ان ظالموں نے. نجوا کہتے ہیں سرگوشی کو, اور اسرو چھپ کر.
छुप कर कानों में सरगोशी की इन जालिमों ने यानी इन काफिरों ने क्या सरगोशी की, का हल हाजा इल्ला बशरुम मिसलुकुम, हाशिए पर लिखे शुबहात मुतअल्लिके रसूलो कुरान, शुबहात मुतअल्लिके रसूलो, वो शुबहात जो इन्होंने अल्लाह के पैगंबर के बारे में भी किए और अल्लाह के कुरान के बारे में भी किए, इस शुबहात की सरगोशी आपस में कर रहे हैं। अब वो क्या की, कहने लगे हल हाजा इल्ला बशरुम मिसलुकुम, फरमाए ये तो तुम्हारी ही तरह का एक बशर है, ये तो तुम्हारी ही तरह का एक, तो ये कौन सा शुबा है, शुबा मुतालिक बिर रसूल लिखें, बशरुम मिसलुकुम के नीचे लिखें शुबा मुतालिक बिर रसूल, ये तो तुम्हारी तरह का एक बशर है, अफतून सिहरा, क्या तुम जादू की बात पर आते हो, क्या तुम जादू यानी उसको कबूल करते हो, ये क्या है शुबा मुतालिक बकुरान, कुरान को जादू कहते थे ना, क्या तुम जादू की बात कबूल करते हो, वान तुम तुबसिरून, जबकि तुम अपनी आंखों से देखते भी हो, जबकि अपनी आंखों से देखते भी हो, एक तर्जुमा है वान तुम तुबसिरून, जानते बूझते, जानते यानी तुम्हें जब सब पता है कि ये जादू की किताब है तो फिर भी उसको कबूल कर लोगे, ये शुबहात पैदा करने। काला लिखें जवाब शिकवा, जवाब, अब इन्होंने रसूल पर भी शुबा किया कुरान पर भी शुबा किया, अब अल्लाह पाक जवाब दे रहे हैं, काला, काला का फाइल कौन है, रसूल, ख्याल करें हाँ, ये इस तरह है ना काला रब्बी, समझ गए, इसलिए काला का फाइल रसूल है, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया रब्बी यालमुल कौल फिस्समाई वल अर्ज, मेरा रब वो जानता है हर बात को आसमानों में और जमीन में, वहुवस समीउल अलीम, वो सुनने वाला जानने वाला है, बल कालू अज़गासु अहलामिन, लेकिन शुबा मुतअल्लिक बकुरान, फिर उनकी बात आ गई कुरान करीम पर, एक और शुबा काफिरों ने क्या किया, बल कालू, बल्कि वो लोग कहने लगे अज़गासु अहलामिन, ये तो परेशान कुन ख्यालात हैं, अज़गास कहते हैं परेशान कुन और अहलाम ख्यालात, जैसे एक इंसान को उसके ख्यालात परेशान कर रहे हो और वो उसको एक तरतीब देकर बयान कर दें, तो नाऊज़ बिल्ला ये कहते रहे कुरान तो इस शख्स के परेशान कुन ख्यालात हैं, बलिफ तरा हो, फिर कहने लगे बल्कि उसको गढ़ लिया है, बल्कि उसको लिखे मुतअल्लिक बकुरान, ये भी शुबा कुरान से मुतअल्लिक था ना कि उस कुरान को गढ़ लिया है, बल हुआ शायर, नहीं बल्कि वो शायर है, तो लिखे शुबा मुतअल्लिक बरसूल, तो खुद तो इनकी इल्मी सतह ये थी कि एक राय भी कायम नहीं कर पा रहे कि उनको जादू कहना है और उनको झूठा कहना है, परेशान कुन ख्यालात कहना है, क्या कहना है या शायर कहना है, फल यतना ब्यायत इन कमा उर्सिल अव्वलून, फिर कहने लगे इस शख्स को चाहिए कि ले आए हमारे पास ब्यायतिन कोई मुअज्जज़ा, कोई लिखे फरमाइशी मुअज्जज़ा, कमा उर्सिल अव्वलून, जैसे पहलों के पास भेजा गया, मा आमनत क़ब्लहुम मिन क़रियतिन, लिखे जवाब शिकवा, जवाब शिकवा, अल्लाह ने फरमाया इनसे पहले जो भी बस्ती ईमान नहीं लाई, अहलक नाहा, हमने क्या किया उनको, हलाक किया, जितनी बस्तियां इनसे पहले ईमान नहीं लाई अहलक नाहा, हमने उनको हलाक किया, अफहुम युमिनून, क्या ये शक्लें ईमान लाएंगी, क्या ये शक्लें ईमान लाएंगी, ये तो उन्हीं की आलो औलाद है ना, तो इनके मुंह पर भी ईमान नहीं है, बात समझिए, वमा अरसलना कबला का, लेकिन पहले शुबे का जवाब, पहले शुबे का जवाब, पहला शुबा याद है आप लोगों को दोस्तों, इल्ला बशरुम मिसलुकुम,
कि भैया पैगंबर तो बशर है, बशर है, मतलब ये कि पैगंबर का बशर होना ये उनकी समझ में नहीं आता था कि पैगंबर बशर नहीं होना चाहिए, कोई नूरानी मखलूक होनी चाहिए। तो अल्लाह ने फरमाए वमा अरसलना क़ब्लक इल्ला रिजाला, हमने नहीं भेजा आपसे पहले इल्ला रिजालन मगर मर्दों को। आपसे पहले भी जितने रसूल आए सब बशर थे और मर्द थे। नूही इलैहिम, फ़र्क यह है कि हम उनकी तरफ वही करते हैं। फस अलु अहल ज़िक्रीन कुंतुम ला तालमून, बस पूछ लो तुम लोग अहल ज़िक्र ऐ अल इल्म, अल इल्म, इल्म वालों से पूछ लो अगर तुम नहीं जानते। तो अहल इल्म को अहल ज़िक्र इसलिए कहा कि इल्म के लिए ज़िक्र बहुत ज़रूरी है, बात समझ गए, वरना तो सवाल अहल ज़िक्र से थोड़ी होता है। मसला बताना उलमा का काम है या ज़िक्र वालों को, उलमा का काम, मुफ्तियान का काम है, फुकहा का काम है, ये तो तयशुदा अमर है। लेकिन अल्लाह पाक ने अहल ज़िक्र से ताबीर उनको इसलिए किया ताकि ये एहसास दिला दिया जाए कि इल्म में रसूख और पुख्तगी के लिए अल्लाह का ज़िक्र बहुत ज़रूरी। पर मैं पूछ लो इन इल्म वालों से अगर तुम नहीं जानते। वमा जानलाहुम जसदा, लिखे दूसरे शुबे का इजाला। दूसरा शुबा क्या था दोस्तों, के कुरान तो जादू है, और फरमाए वमा जानलाहुम जसदा, और हमने नहीं बनाया कोई जिस्म, ला याकुलून ताआमा, जो कि खाना न खाता हो, और हमने उनको नहीं बनाया ऐसे जिस्म वाला के जो खाना न खाते हो। ऐसा नहीं है, जितने रसूल गुजरे सब के सब क्या थे, बशर थे, और जो बशर होगा उसके जिस्म को खाने का तकाजा भी ज़रूर होगा। वमा कानू खालिदीन, लिख के तीसरे शुबे का जवाब। तीसरा शुबा ये था कि भाई ये तो हमारे साथ साथ इनकी उम्र भी गुजरती है, मकसद ये कि जैसे हम दुनिया से जाएंगे तो ये भी जाएंगे। तो फरमाए वमा कानू खालिदीना, और कोई भी उनमें से हमेशा रहने के लिए नहीं आया। सुम्मा सदक़ना हुमुल वादा, लिखें चौथे शुबे का जवाब। चौथे शुबे का जवाब, चौथा शुबा ये था कि क्या वजह है कि अगर ये रसूल बरहक है, हमेशा तकलीफ़ों में है, कभी हम लोग इनके साथियों को मारते हैं, कभी कोई और मारता है, तो अगर वाकई ये अल्लाह के लोग हैं तो क्यों पिटते हैं हमेशा। तो अल्लाह ने फरमाया ये वक्ती है, आगे तो वादा इन्हीं के लिए है। सुम्मा सदक़ना हुमुल वादा, और फिर हमने उनसे वादा सच्चा कर दिखाया, उनके लिए अपना वादा सच्चा कर दिखाया। फ़अंजैना हुम, लिखे तशरीह वादा, किस तरह कि हमने निजात दी उनको भी। वमन नशाउ, और जिनको हमने चाहा निजात दी। व अहलकनल मुसरिफीन, और हद से बढ़ने वालों को हमने हलाक कर दिया। लक़द अन्ज़लना इलैकुम किताबा, लिखे तरगीब इलल कुरान, तरगीब इलल कुरान, और यकीनन हमने उतारी आपकी तरफ किताबन, तनवीन बराए तज़ीम है दोस्तों, इसलिए किताबन के नीचे लिखे किताब अज़ीमुश्शान। हमने आपकी तरफ यह अज़ीमुश्शान किताब उतारी, फ़ीही ज़िक्रुकुम, जिसमें तुम लोगों का तस्किरा है, तुम लोगों का तस्किरा है। अफला ताकिलून, क्या तुम अकल से काम नहीं लेते। वो देखे ना कुरान करीम में मुशरिकीन, मुनकरीन, मुजरिमीन, महरूमीन, मुर्तदीन सब के तस्किरे। तो फरमाए इस कुरान में तुम्हारा भी तस्किरा है, तो क्या तुम देखते नहीं, गौर नहीं करते। अफला ताकिलून, क्या अकल से काम नहीं लेते। अब आप हजरत वक्फा फरमा लें, मुख्तसरन चाय पानी वुज़ू चाश्त। अस्सलामु अलैकुम।